राधे भैया, मैं कालीचरण कम्युनिकेशन से बात कर रहा था। ये छोटू आया था गोकुल से और इसने मेरे पास फोल्डर डलाया है, ये वाला वीवो का है। तो छोटू को एक बतौर नेक बैंड गिफ्ट दिया हूँ फ्री में, एक फोल्डर डलाने पर दोनों। बताओ छोटू, कोई पैसा तो नहीं लिया इसका? काम बढ़िया एकदम, ठीक है ना? भैया के पास आइए, फॉलो करके होगा। ठीक है भैया, राधे राधे।